सर्वप्रथम मेरी जन्मभूमि पहासी को नमन करता हूँ। मैं आज यहाँ पर अपने प्रदेश के मुखिया यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के समर्थन में हूँ। जिस उत्तर प्रदेश को पहले लोग डरते थे जाने में, लोग रहने में डरते थे, लूट खसोट फिरौती गुंडागर्दी के नाम से मशहूर था, परंतु आज जब से बाबा ने यह बुलडोजर चलवाया है तब से आज तक विकास की गंगा बह गई है और जितने भी अपराधी और माफिया अपने आप को सर्वे सर्वा समझते थे वो उत्तर प्रदेश छोड़कर जा चुके हैं। आज या विदेश में भी जहाँ ओवल में मैं क्रिकेट मैच देखने आया हूँ, वहाँ पर जब भी कोई मेरी टी शर्ट देखता है तो गर्व से बोलता है कि आप बाबा के प्रदेश से हैं। मुझे गर्व है कि मैं उत्तर प्रदेश से आता हूँ और मेरे मुख्यमंत्री यशस्वी योगी आदित्यनाथ जी हैं।